अरे चाबुक के डर से तो सर्कस का शेर भी उछल के कुर्सी पर बैठना सीख जाता है, लेकिन ऐसे शेर को हम वेल ट्रेन्ड कहते हैं, वेल एजुकेटेड नहीं। Our life is like riding a bicycle, and to keep our balance, we must keep moving. And to keep moving, we all must need an inspiration at some stage in our life. ये बिब्दा नहीं है मुखिया जी, मौका है मौका। हम सिर्फ जोश महा नहीं किए, चूल्हे से रोटी निकाले के लिए चिमटे को अपना मुंह जलाहेक पड़ी। Welcome to Media Hits, and today we have top 10 Bollywood inspirational movie of all the time. And the ranking that we have been searched for is on the basis of Indian critics and the box office reviews. On number 10, Swadesh, 2004. जब भी हम मुकाबले में दबने लगते हैं, तो हम एक ही चीज का आधार लेते हैं, संस्कार, परंपरा. Swadesh adopts a liberal position but with a strong nationalist message. पंचायत तो यहाँ पर हाई स्कूल शुरू होने नहीं देगी। अब बच्चों की जिंदगी पर सिर्फ चौथी पास होने का क्या फर्क पड़ेगा? अगर बच्चों को आपकी तरह बड़ा बनना है तो उन्हें हाई स्कूल में तो जाना ही पड़ेगा। His journey through India back to the village where his surrogate mother is staying is a journey of self-discovery. आपने सीखा काम बाबू। चाहो तो राह निकल ही आती है। और वैसे भी खरबूजे को देखकर खरबूजा रंग पकड़ ही लेता है। Ultimately, it is the immediate feeling of belonging to a community that draws him back. On number 9, A Wednesday, 2008. हाँ, लेकिन चार दिन किसी पीसीओ में बैठने वाला आपके हेडक्वार्टर्स के सामने वाले पुलिस स्टेशन को उड़ा नहीं सकता। A Wednesday works like a magic because of its gripping plotline. Just one word to describe it: remarkable. Expect the unexpected in A Wednesday. No subplots, no songs, no unwanted masala, and no unnecessary track. बस हिंदुस्तान में आके गलती कर दी। एक आम आदमी की थोड़ी सी हिल गई, और वो तुम लोगों को रोक ही नहीं रहा है, ठोक भी रहा है। Wednesday has a story to tell, and it tells most effectively. On the whole, A Wednesday is a cinema at his best. Yes, they asked us this question on a Friday, repeated it on Tuesday. I'm just replying on Wednesday. It may not be a king-size entertainment to lure the audience in hearts and set a box office fire, but A Wednesday does a pack in the king-size punch. Do a favor, watch Wednesday. On number 8, Bhag Milkha Bhag, 2013. अक्सर बड़े-बड़े लोगों के नाम पे छुट्टी होती है। तू देखना बीरो, एक दिन तेरे मिल्खा के नाम पे भी छुट्टी होगी, पूरे इंडिया में। भाग मिल्खा भाग क्रॉनिकल्स द लाइफ ऑफ इंडियन स्प्रिंटर मिल्खा सिंह फ्रॉम हिज चाइल्डहुड टू अचीविंग द आइकॉनिक स्टैंडिंग। पाना है इंडिया दा कोर्ट, हैं? इंडिया दा कोर्ट पाना है? इसको हराना पड़ेगा। हराएगा शेर सिंह नाना को? बोल, हराएगा शेर सिंह नाना को? The movie takes you back in the time when Milkha lost his family member during the partition and his rise to celebrated status without the guidance or monetary backing. The movie also encapsulates his attachment to his sister he gave his heart to. Milkha Singh, ये आपकी जिंदगी की आखिरी रेस साबित हो सकती है। दौड़ूंगा भी वैसे। On the whole, Bhag Milkha Bhag is sure to win a goddess, admiration, respect and esteem besides emerging a stem. On number 7, Chak De India. Chak De India is a beautifully made movie that makes you laugh, makes you cry, gives you goosebumps and stirs up patriotism inside you. The movie story is simple and yet it carries so many undercurrents. The movie has a number of intelligently conceived sequences. There is no single dull moment in the film. From the word go, the movie grips you like a vice and keeps you riveted until the end credit rolls. On number 6, Rang De Basanti, 2006. Hota nahi ji. Wohi duniya de jhamele. Naukri dhundo, paise kamao, ghar basao. Te life de isharon pe nachte jao. A thought-provoking soul starring wake-up call to youth of India. The movie revolves around group of five friends who go through an entire roller coaster ride of changes. ये इंडिया है, इंडिया यहाँ ऐसा ही होता आया है
और ऐसा ही होता रहेगा। कोई भी देश परफेक्ट नहीं होता, उसे परफेक्ट बनाना पड़ता है। द चेंजेस आर नॉट द वंस यंगस्टर यूजुअली एनकाउंटर्स, दीज आर द चेंजेस दैट वेरी कॉन्क्रीट एंड चेंज देयर लाइव्स कंप्लीटली। जिंदगी जीने के दो ही तरीके होते हैं, एक जो हो रहा है होने दो, बर्दाश्त करते जाओ, या फिर जिम्मेदारी उठाओ उसे बदलने की। First half of the film develops the characters and preciously tells the audience how close the unconsciously are to their character in the documentary. Or number 5, Pyasa, 1957. मेरी नज़र में किसी खोखले सर पे रखी जाए, ये भी उनकी बेइज्जती है। हैं? मेरा सर खोखला? ये खोखली आपकी खोखली है। अगर आप शायर हैं तो मैं गधा हूँ। जी अगर आप अपनी तारीफ ना भी करते तो भी मैं पहचान जाता। Pyasa is a beautiful lament of Vijay, an unemployed young man who, after being disowned by his brother, set out a curve, a niche for himself as a poet in society. However, these hopes are crushed when rejections come his ways, one after another. आप जैसा जाहिल उन्हें रद्दी समझेगा। क्या कहा? जाहिल? मैं जाहिल? सुना बाबा आपने? तेरी इतनी हिम्मत कि तू मुझे जाहिल कहे? मेरे तो तेरी रद्दी उठा के घर से फेंकी। Even his friends and family changes colors like a chameleon when it comes to fulfill their own desires. Overcome by a brief, Vijay immerses himself into inhibitory. मुझे किसी इंसान से कोई शिकायत नहीं, मुझे शिकायत है समाज के उस ढांचे से जो इंसान से उसके इंसानियत छीन लेता है, मतलब के लिए अपने भाई को बेगाना बनाता है, दोस्त को दुश्मन बनाता है। Pyasa is a well throughout story of an unacknowledged man seeking love and respect. On number 4, Lagan, 2001. सब सुनने के बाद राजा जी मना कर दिए तो फिर सारी अलग अलग उंगलियों की मुट्ठी बन जाए मुखिया जी। मतलब तुम लड़ोगे? अगर जरूरत पड़ी तो वो भी। तो हर खोपड़ी घूम गई है भवन। राजा जी के साथ गुस्ताखी करोगे तो खूब तो डूबोगे, हम सब का भी लाइक डूबोगे। अब ये कौन सी जिंदगी सुख भोग रही है? लगान इज एन एनमरेसली एंटरटेनिंग मूवी लाइक नथिंग वी हैव एवर सीन बिफोर एंड येट कंप्लीटली फैमिलियर। भरपेट खाएंगे, कहां हमारे सपने सच होंगे? नहीं नहीं भुवन, तू गीली चुटकी में नमक पकड़ रहा है। भरोसा कर गोली, सच और साहस है जिसके मन में, अंत में जीत उसी की रहे। Set in India, 1893, it combines sports with political intrigue, romance and evil scheming, musical numbers with the low comedy and high drama, and is therefore soundly in the tradition of entertainments produced. तुझे एक गेंद सीमा पार करनी होगी कचरा, नहीं तो तीन गुना लगान। सबकी जिंदगी दोहरे हाथ में कचरा, कुछ कर कचरा, कुछ कर। It is well crafted, usually entertaining epic that has the spice of foreign culture. Leaving the movie, you will not feel unsatisfied or vaguely shortchanged. You will feel satisfied. On number 3, Tare Zameen Par, 2007. Just read the sentence, Ishan. ये तो नाच रहे। Silence. Speak in English. The letters are dancing. Tare Zameen Par is the story of 12-year boy who excels in arts but poor in studies. How he faces problems and in that Aamir Khan helps him. बच्चे की अपनी खूबी होती है, अपनी काबिलियत होती है, अपनी चाहत होती है। लेकिन नहीं, हर उंगली को खींचकर लंबी करने में लगे हैं सब। लगे रहो, चाहे उंगली क्यों ना टूट जाए। The movie keeps you glued to your seats and brings tear to your eyes. It touches your hearts and makes you feel emotional. कब समझेंगे कि हर बच्चा अपने हिसाब से वजन उठाता है? आज नहीं तो कल सीख ही जाता है। अपनी अपनी रफ्तार होती है, पांचों उंगलियों का हाथ बनता है।
The movie is the total package of emotions. It make you laugh, cry and understand the plight of a child. Or number 2, Three Idiots. उस दिन एक बात समझ में आई, ये जो अपना दिल है ना, बड़ा डरपोक है यार, इसको बेवकूफ बना के रखो। लाइफ में कितनी भी बड़ी प्रॉब्लम हो ना, उसको बोलो कोई बात नहीं चाचू, सब ठीक ठाक है, ऑल इज वेल, ऑल इज वेल। Three Idiots is a perfect movie, an amazing performance of Aamir Khan, Madhavan and Sharman Joshi. It says the real story about three students when they have mental stress. It leaving a great message to parents, students and teachers also. अरे राजू, हम लोग पढ़ेंगे, जी लगा के पढ़ेंगे, लेकिन सिर्फ एग्जाम पास करने के लिए नहीं। किसी महापुरुष ने कहा है कि कामयाब होने के लिए नहीं, काबिल होने के लिए पढ़ो। सक्सेस के पीछे मत भागो, एक्सेलेंस, एक्सेलेंस का पीछा करो, सक्सेस झक मार के तुम्हारे पीछे आएगी। द मूवी टेल्स यू गो फॉरवर्ड्स इन योर लाइफ एंड बी ब्रेव, डोंट वेट फॉर फ्यूचर एंड लिव इन प्रेजेंट। लाइफ इज वेरी फुल ऑफ सरप्राइजेस, मेक इट योरसेल्फ हैप्पी। ये इंजीनियर्स बड़े चालाक होते हैं सर, ऐसी कोई मशीन ही नहीं बनाए जो यहाँ का प्रेशर नाप सके। बनाते तो पता चल जाता कि ये सुसाइड नहीं, मर्डर है सर। The focus of this movie is to educate the system despite it in a very funny way, and following our dreams are equally important. Now the number one is headed by Anand, 1971. यही कि क्या फर्क है 70 साल और 6 महीने में? मौत एक पल है बाबू मशाय, आने वाले 6 महीने में जो लाखों पल में जीने वाले उसका क्या होगा? जिंदगी बड़ी होनी चाहिए, लंबी नहीं। आनंद द फिल्म इज अबाउट होप डिस्पेयर्स, अबाउट फाइंडिंग ट्रस्ट इन ट्रेवर्सिटी, अबाउट फाइंडिंग लाइफ इन डेथ। बाबू मशाय, आज तक किसी ने अपनी मौत नहीं देखी, लेकिन मैं वो अभागा हूँ जो हर रोज, हर पल, हर लम्हा अपनी मौत देख रहा है तुम्हारे चेहरे पर। द मूवी ऑल्सो मार्क्स द एमर्जेंस ऑफ अमिताभ बच्चन एज एन एक्टर टू रेकॉन विद। जिंदगी और मौत ऊपर वाले के हाथ है, जहां पर आप उसे ना तो आप बदल सकते हैं ना मैं। हम सब तो रंगमंच की कठपुतलियां हैं जिनकी डोर ऊपर वाले की उंगलियों में बंधी हैं। कब, कौन, कैसे उठेगा ये कोई नहीं बता सकता है। द बेस्ट क्वालिटी ऑफ द मूवी पजेसेस इज डिस्पाइट द मूवी पजेसिंग डीप फिजियोलॉजिकल एंड इंस्पिरेशनल अंडरटोन्स, इट नेवर लूजेस आउट इट्स सिंप्लिसिटी फैक्टर। सो वी हैव डन द लिस्टिंग फ्रॉम नंबर 10 टू नंबर 1। कीप लुकिंग अप फॉर योर ड्रीम्स, योर होप्स एंड ऑल्सो कीप वॉचिंग अवर चैनल्स फॉर मोर लिस्टिंग्स। इफ यू लाइक अवर वीडियो प्लीज हिट ऑन लाइक बटन एंड शेयर योर कॉमेंट्स। एक बात आप सब लोगों का फिर से याद दिलाई दूं, ये सिर्फ खेल नहीं है जो हम किसी के मौज मनोरंजन के लिए खेलते हैं, ये एक लड़ाई है जो हमका जीतनी है। हमारा मकसद सिर्फ एक है, लगान से मुक्ति, गांव की खुशहाली, और उनके वास्ते मैं मरते दम तक किसी के सामने नहीं झुकूंगा।